Transmissions will show that hammerheads migrate from Bimini to Florida, making it possible that the harbor master and old Hitler हमने यहाँ पर ये स्टोन्स इन लोगों ने यहाँ टिम्बर के बीच में स्टोन्स लगाए जिससे एक वॉल बन जाती है और बाद में जब इन पास पैसे आएंगे या कोई और अरेंजमेंट होगी तो वो ऐसे जो समंदर के लिए जाना चाहता है जहाँ बड़े नाम रहते हैं। जिराफ बहुत ही स्ट्रेंज एनिमल है। ये इतने लंबे इसलिए होता है क्योंकि जिस एरिया में ये रहते हैं वहाँ पर वेजिटेशन बहुत कम होती है तो अपने पेड़ों के सबसे ऊंचे हिस्सों से पत्ते खाने में आसानी होती है और ये एवोल्यूशन करोड़ों सालों से होता आ रहा है जिसकी वजह से इनके लेग्स कितने शानदार हमें देखकर भागना है। देखिए कैसे मैं यहाँ पर से आया हूँ एनिमल्स को देखने के लिए। मैं स्पेन से आया हूँ और अब हिम्बा। हिम्बा। हाँ। तो तुम हिम्बा गाँव से हो? यहाँ बहुत ठंड है। क्या आपके पास फायर है? फायर? क्या? क्या बोल रहा है? ये देख रहे? नहीं चंद कौन चढ़े है बिच बुलावा सी कच्चे गांव वाली गांव में भाई इधर दे दो छुट्टी बची